मोहम्मद अर्शी अर्शिद अर्शी अर्शी अर्शी। अच्छा जी। अच्छा अच्छा, कितनी एज होगी आप? मेरी 42 42 साल। जी। अच्छा, क्या दिक्कत थी आप? मुझे ब्लड प्रेशर की ब्लड प्रेशर की और पेशाब की पेशाब और जी। और आगे की कभी पैरों में दर्द या पर इस तरीके। अच्छा, जवान भी आपकी तुतलासी जी में। जी। अच्छा, और वो क्या था, क्या बताया था रात में? क्या खराटे? रात को खराटे। रात में खराटे आते? जी। अच्छा अच्छा, अभी जब हमारे पास आए थे तो बीपी कितना हो रहा था आपका? मेरा 192। 192? जी 192 हो रहा था। जी अभी हमने आपको एक बूंद जीप पे डाली जी। तो आप क्या मिनट में और कितना हो गया? 2 मिनट हुए और एकदम 123 हो गया। 2 मिनट में 123 हो गया, जी है ना? जी। अब ऐसा हुआ कभी किसी दवाई से एलोपैथिक से भी? नहीं हुआ ना? नहीं। ठीक है, कोई बात नहीं, आपके खराटे भी बंद हो जाएंगे, ये भी चीज ठीक हो जाएगी। जी। ठीक।